ये जो वीडियो देख रहे हैं एक फिल्मी स्टाइल के तरह उलुबेरिया जो रोड पार्किंग है खड़ा टैंकर में ये मछली का गाड़ी एकदम फिल्मी स्टाइल में पलट गया है सीधा एकदम खड़ा। वेस्ट बंगाल उलुबेरिया का ये सीन है। ये 16 तारीख को ये पलटा था। लग रहा है कोई सिनेमा का स्टाइल में पलटा हुआ है। देख लीजिए उलुबेरिया पार्किंग है। धन्यवाद।